अंकुश भाई, बात करेंगे 60,000 के बेस्ट गेमिंग एडिटिंग पीसी बिल्ड के बारे में। तो इसमें अपन ने यूज किया है Ryzen 5 7600 प्लेन का ये इसमें CPU विथ B650 DDR5 का बोर्ड रहेगा, 16GB रैम, 512GB की NVMe SSD विथ गेमिंग कैबिनेट एंड 650 वॉट 80+ ब्रॉन्ज का SMPS। एंड इसमें अपन ने ग्राफिक कार्ड यूज किया है RX 6600 का इसमें ग्राफिक कार्ड रहेगा विथ इसमें अपन ने डाला है एयर कूलर के साथ RGB वाला। ये टोटल पीसी बिल्ड की कॉस्टिंग जाती है 6000 ऑल इंक्लूसिव जीएसटी। तो अगर आपको भी कराना अपना ड्रीम पीसी बिल्ड तो स्क्रीन पर नंबर दिए गए, आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो।